गाइज ये है हमारी दो मादा फ्रेंड जो वीडियो शूट करने के लिए ताज नेचर पार्क में आई हुई हैं बड़ी दूर से। पर इनकी वीडियो अभी रील्स खत्म नहीं हो रही, शाम के 5 बज गए अभी तक। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। वीडियो शूट हो चुकी है, हम यहाँ से निकल रहे हैं ताज नेचर पार्क से। बहुत टाइम हो चुका है और सीधा हम निकल के सीधा घर जा रहे हैं। अब इन दोनों को छोड़ के सीधा घर। ये हमारी दो मादा फ्रेंड फ्री हो चुकी हैं वीडियो शूट करके। हाय गाइस, देखो हमारी वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना, शेयर करना, जितनी से अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लाइक करे, फॉलो करे, शेयर